बरगदनाथ गांव छोटा सा था, शांत, पहाड़ियों से सटा हुआ। ये राज छुपाए हुए था, पुराने राज। गांव पे छाया हुआ था बरगद का पेड़, विशाल, टेढ़ा मेढ़ा। इसकी जड़ें कंकाल की उंगलियों सी फैली थीं। गांव वाले इसके बारे में धीमे स्वर में बात करते थे। बरगद श्रापित था, पत्ते फुसफुसाहट की तरह सरसराते थे। वे एक त्रासदी की बात करते थे, बहुत पहले की। एक औरत के साथ अन्याय हुआ था, उसकी आत्मा फंस गई थी, पेड़ से बंधी हुई, सुकून ढूंढती हुई, बस निराशा पाती हुई। गांव वालों को पता था, वे अंधेरे के बाद बरगद के पास नहीं जाते थे। कुछ चीजों को बिना छेड़े रहना ही बेहतर होता है। रवि, एक शहर का लड़का, अंधविश्वास पर हंसता था। बैग और कैमरा लिए, उसे रोमांच चाहिए था। गांव के बुजुर्गों ने उसे चेतावनी दी, बरगद से दूर रहो। उन्होंने विनती की, उनकी आंखों में सच्चा डर था। लेकिन रवि हंसा, उसे एक कहानी चाहिए थी। उनकी कहानी काफी नहीं थी। सूरज ढल गया, परछाइयां लंबी हो गईं, भयानक आकार में बदल गईं। बेपरवाह रवि बरगद के पास पहुंचा। एक अजीब सी शांति हवा में थी। पत्तों की सरसराहट बंद हो गई, कीड़े मकोड़े भी चुप थे। रवि अनजान मुस्कुराया और अपना कैमरा उठाया। एक ठंडी हवा शाखाओं से बहकर गुजरी। बरगद कराह उठा। इसकी गहराई से एक आकृति उभरी। एक औरत, सफेद साड़ी में लिपटी, उसका चेहरा लंबे काले बालों से ढका हुआ था। उसकी आंखें जब वे रवि से मिली, ठंडी आग से जल रही थी। उसकी आवाज, एक दर्द भरी फुसफुसाहट, उसे हड्डी तक ठंडा कर गई। तुम मेरी शांति भंग करने की हिम्मत करते हो? दहशत ने रवि को जकड़ लिया। उसने बोलने की कोशिश की, माफी मांगने की, लेकिन शब्द उसे नहीं मिले। औरत ने अपना हाथ उठाया, उसकी आंखें धधक रही थीं। तो तुम मेरा भाग्य साझा करोगे? गांव वालों को अगली सुबह रवि मिला, या यूं कहें जो उसका बचा था। एक बेजान खोल, सारी जीवन शक्ति से खाली। कैमरा उसके बगल में टूटा पड़ा था, उसका लेंस बेवजह धुंधला। जब वे उसके शरीर को ले जा रहे थे, हवा बरगद के पत्तों से सरसराई। एक शोकाकुल फुसफुसाहट गूंजी। श्राप जिंदा था। हर साल रवि की पुण्यतिथि पर गांव वाले बरगद के नीचे प्रसाद चढ़ाते थे। शांति के लिए एक मूक प्रार्थना, उस श्राप की याद दिलाती है जो बना रहा। उन लोगों के लिए एक चेतावनी जो भाग्य को चुनौती देने की हिम्मत करते हैं। बरगद खामोश खड़ा था, उसकी शाखाएं हवा में लहरा रही थी, अपने काले रहस्य का एक मूक, सतर्क संरक्षक।